नमस्कार दोस्तों, लीजिए आज पुनः एक नई कविता लेकर के आपके समक्ष आया हूँ। और ये कविता समय की मांग के बारे में लिखा गया है। हम जो भी करते हैं पर समय के सामने सब कुछ फीका पड़ते जाता है और हम असहाय नज़र आते हैं। तो लीजिए कविता के भावनाओं को समझिए और यदि पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। हम जीवन पथिक समय बटुक दान मांगता है। हम जीवन पथिक समय बटुक दान मांगता है। एक श्रम दूजा शांति, एक श्रम दूजा शांति, तीसरा पग जान मांगता है। एक श्रम दूजा शांति, तीसरा पग जान मांगता है। दोस्तों, ये जो पंक्ति आया ये थोड़ा सा प्रेरित है मेरा, जो भगवान की वामन अवतार से 3 पग जो मांग करके पूरा बलि को पाताल में पहुंचा दिया, और ये भी उसी से प्रेरित होकर के लिखा गया है कि हमको जो है समय इसी तरह से अपना दान मांगता चला जाता है और हम उसमें मेहनत करते हुए परिश्रम करते जाते हैं। हम जीवन पथिक समय बटुक दान मांगता है। हम जीवन पथिक समय बटुक दान मांगता है। एक श्रम दूजा शांति, एक श्रम दूजा शांति, तीसरा पग जान मांगता है। न कोई शपथ न अंजलि निर अर्पण किए, न कोई शपथ न अंजलि निर अर्पण किए, फिर भी इसकी चाह से सब समर्पण किए, फिर भी इसकी चाह से सब समर्पण किए। अश्रुपूरित नयनों से दुनिया को झांकते हैं, अश्रुपूरित नयनों से दुनिया को झांकते हैं। देख इसके अंतरंग पीछे इसके भागते हैं, देख इसके अंतरंग पीछे इसके भागते हैं। आसियां बनाते हैं अरमानों को सजाकर, आसियां बनाते हैं अरमानों को सजाकर। समझा यह है मेरा चारों ओर बताकर, समझा यह है मेरा चारों ओर बताकर। बीता हर अतीत समय बटुक हमें मेहमान मांगता है। बीता हर अतीत समय बटुक हमें मेहमान मानता है। हम जीवन पथिक समय बटुक दान मांगता है। हम जीवन पथिक समय बटुक दान मांगता है। हर अपने गए अपनों का न चाह गया, हर अपने गए अपनों का न चाह गया। कई अपने फिर नए जीवन का राह भी नया। हर अपने गए अपनों का न चाह गया, कई अपने फिर नए जीवन का राह भी नया। मालिके हक अदा की दुनिया के हर सामानों पर, मालिके हक अदा की दुनिया के हर सामानों पर। फतह पताका फहरा दी, फतह पताका फहरा दी, जमी जहां आसमानों पर। फतह पताका फहरा दी, जमी जहां आसमानों पर। राहगीर न कोई कह सका हमें, राहगीर न कोई कह सका हमें, चाहे जो भी राह गया। राहगीर न कोई कह सका हमें, चाहे जो भी राह गया। पर पहचानी सूरत मिले, हर पहचानी सूरत मिले, यही रहा दिले चाह। हर पहचानी सूरत मिले, यही रहा दिले चाह। हम हुए व्यथित समय बटुक हमें अनजान मानता है। हम हुए व्यथित समय बटुक हमें अनजान मानता है। हम जीवन पथिक समय बटुक दान मांगता है। हम जीवन पथिक समय बटुक दान मांगता है। सदा दिल की सुनी दुनिया में हर काम किए,
सदा दिल की सुनी दुनिया में हर काम किए, अपने ही खातिर जग में पल पल तमाम जिए, अपने ही खातिर जग में पल पल तमाम जिए। यहाँ पत्ते पत्ते पर तजुर्बे पहचान रसीद किए, यहाँ पत्ते पत्ते पर तजुर्बे पहचान रसीद किए। आपने शाम अडिग रखने हर मुकाम जीद किए, अपनी शान अडिग रखने हर मुकाम जीद किए। अपनी हस्ती थी सांसों की डोर से बंधी, अपनी हस्ती थी सांसों की डोर से बंधी हुई, अपनी हस्ती थी सांसों की डोर से बंधी हुई। अपनी करनी क्या बयां करें गला है रुंधी हुई, अपनी करनी क्या बयां करें गला है रुंधी हुई। समय हुआ व्यतीत समय बटुक पहचान मांगता है, समय हुआ व्यतीत समय बटुक पहचान मांगता है। हम जीवन पथिक समय बटुक हम दान मांगता है, हम जीवन पथिक समय बटुक दान मांगता है, हम जीवन पथिक समय बटुक दान मांगता है। धन्यवाद।